बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना तातीरे जलिब सारा ओडिशा 40 छुईब तापमात्रा सेपटे बंगोपसागर आउ एक लघुचाप राज्य में वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपड़ देखुं नरसिम्हा क्रिएशंस पेजेंट तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो आपण मैंने जानीपर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ई चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजि रखतातु। तेबे राज्य रे बढ़ुची ताती राज्य रे गतकाली 37 डिग्री उपरे 6टी शहर रहिथिला आसंता काली ठारू राज्य रे आहुरी बढ़िबो ताती अभ्यंतरण ओडिशा रे ताती 40 डिग्री छुईब पानीपागविद एभली पूर्वानुमान करिसेंती। आसंता काली ठारू 19 तारिख मध्य राज्य रे सामुद्रिक पवन विशेष बहिबार संभावना नहीं। उत्तर पश्चिम दिगरू ततला पवन बहिब फल अभ्यंतरण ओडिशा रे ताती 40 डिग्री सेल्सियस छुईबा सहित सारा राज्य में ताती अनुभूत हेब। राजधानी भुवनेश्वर समेत उपकूल ओडिशा रे मध्य तापमात्रा 37 डिग्री उपरे रहिबो बोली सोया जलवायु और पानीपाग केन्द्र निर्देशक डॉक्टर शरचंद्र साहू पूर्वानुमान करिसेंती। 19 तारिख परठारु पाग पुणी बदली जिवो बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही फल केतक स्थान में वर्षा हो पारे बोली डॉक्टर साहू आकलन करिसेंती। तेबे वज्रपात वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी। भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग केन्द्र निर्देशक एचआर विश्वास पूर्वानुमान करिसेंती राज्य में पाग सुखला रहिबो तापमात्रा विशेष बढ़िबो बोली से आकलन करिसेंती। तेबे 19 तारिख परठारु पाग पुणी बदली जिवो राज्य में पुणी हेबो वर्षा सतर्क सूचना जारी। आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में निया वर्षा। तो फ्रेंड्स इथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना आगु को अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नया वीडियो रे से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।